विदेशों में जब बकरियां पालन की जाती है तो वहाँ पर कुछ इस तरह के रोलर मशीन लगाए जाते हैं ताकि अगर बकरियों को खुजली लगे तो वो इस पर आकर अपनी खुजली दूर कर सके। और देखो विदेशों में जब किसी काम के लिए सामने पेड़ आ जाता है तो उसे इंडिया की तरह काटा नहीं जाता, बल्कि इस मशीन की मदद से उसे जड़ से ही उखाड़ लिया जाता है और किसी और जगह पर वो लगाया भी जा सकता है। और ये देखो, ये है ऑटोमेटिक रोड ब्लॉकर जो कि ट्रैफिक तोड़ने वालों के लिए बनाया गया है, जो कि ट्रैफिक लाइट जलने पर ऊपर आ जाते हैं और ट्रैफिक लाइट के बंद होते ही वो फिर से नीचे चले जाते हैं। इंडिया में लोग छतों से पानी लीकेज होने से बचाने के लिए कितने महंगे महंगे प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन चाइना वाले काफी सस्ता जुगाड़ लगाते हैं। दरअसल चाइना में कुछ इस तरह के पॉलीथीन का इस्तेमाल किया जाता है जो कि बिल्कुल ही किसी टेप की तरह होती है, जिसे कि कुछ इस तरह से निकाल कर घर की रूफ और छतों में लगा दिया जाता है, जिस कारण रूफों पर एक प्लास्टिक की लेयर चढ़ जाती है और पानी लीकेज बिल्कुल नहीं होता और ये आसानी से निकलती भी नहीं क्योंकि इसका ग्लू बहुत ज्यादा टाइट होता है और ये काफी सस्ता भी होता है। वैसे ये